हेलो एवरीवन। कल मुझे ना एक नई चीज़ पता चली। हो सकता है आप सबको पता हो ये चीज़, लेकिन मुझे नहीं पता थी एक्चुअली। तो ये जो आप बीपिंग साउंड सुन रहे हैं ना स्टेशन के ऊपर, ये मैंने कल हस्बैंड को पूछी कि ये आवाज़ क्यों आ रही है यहाँ से। तो वो बोले कि ये जो आवाज़ है ये ऑडियो गाइडेंस सिग्नल है। जो इम्पेयर्ड विजुअली इम्पेयर्ड रहते हैं ना, जैसे ब्लाइंड या लो विजन पैसेंजर्स, उनके लिए ये उनको हेल्प करती नेविगेट करने के लिए, ताकि पता चले कि उनका कोच किधर है। और जो ये आपको स्टेशन पे जो ये वर्टिकल्स लाइन जो कोच की तरफ जाते हुए दिख रही है, वो है मतलब उनके लिए, मतलब वो पाथवे है, ये डायरेक्शन है उनके लिए, पाथवे है। इसे वो स्टिक से वो टच कर करके उनको पता चलता है कि उनको इस रूट पर जाना है। और जो आपको बीच में दिख रहा है ना बॉक्स, जो रेड कलर का बॉक्स है, वो सब जगह नहीं रहता है, सिर्फ वहीं रहता है। तो वो बॉक्स पे उनको आके उनको पता चल जाता है कि ये उनका मतलब कोच का इधर आ गया है। तो वो उनको समझ जाता है कि इधर कोच आने वाला है, तो वो वहाँ रुक जाते हैं। तो ये चीज़ तो मुझे पता नहीं थी पहले, मैं इसी पता नहीं कभी गौर नहीं की, लेकिन कल पता चली मुझे कि ये उनके लिए बना है ऐसा स्टेशन। और अच्छी बात, मतलब अच्छा लगा पता चला तो।